बॉयज डोंट क्राई। लड़के रोते नहीं। लड़के रोते नहीं। लड़के नहीं रोते यार। लड़के ऐसे नहीं रोते। नहीं, लड़के नहीं रोते। जब सारे सपने टूटने लगे ना तब रोते हैं लड़के। जब खुद की वजह से अपने माँ बाप की आंखों में आंसू दिखे तब रोते हैं लड़के। जब अपना ही घर बनाने के लिए अपना घर छोड़ना पड़े तब रोते हैं लड़के। जब सारे सपनों को छोड़कर जिम्मेदारी के साथ चलना पड़े ना तब रोते हैं लड़के।